दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए और बताइए ये लोग कहाँ चल रहे हैं, ये कौन लोग हैं, आदमी है या एलियन है। तो आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। ये देखिए बारिश कैसे हो रहा है, यहाँ पे देखिए पूरा बारिश से भर गया है और बारिश बहुत तेज हो रहा है। सर्च कीजिए और आप लोग बताइए ये क्या है और कौन सा जगह है और ये हो क्या रहा है। भाई ये देखिए पूरा पानी से कैसा नहाता सो रहा है गाइस। तो आप लोग बताइए ये लोग कहाँ चल रहे हैं, क्या चीज के अंदर हैं। ओ भाई साहब